इसको हम अभी धूप में सुखाएंगे ताकि जो भी है पानी सूख जाए और शॉर्ट सर्किट से हम बच जाएं। ये देखिए, जब भी हम किसी चीज़ का रिस्टोरेशन करते हैं हम उसको डिटर्जेंट या सर्फ के साथ ज़रूर धोते हैं ताकि उसका सारा रस जो उसमें लगा हुआ है, जो भी गंदगी है वो सारी साफ़ हो जाए।